एक सेकंड, इस साइड करवट लीजिए, करवट लीजिए इस साइड, बस। अब हल्का लूज नहीं चाहिए, इधर इस हाथ को इधर लूज छोड़िए, हाँ बस, आइए, बस बस। ज़्यादा पेन तो नहीं हुआ ना? बस। अब ये वाला हाथ लगाइए शोल्डर के नीचे, थोड़ा उधर उधर झुकिए, हाँ इसको यहाँ रखिए, बस लूज छोड़िए, हाँ छोड़िए लूज, हाँ बस। हाथ दीजिए, एक मिनट। हाथ तो काफ़ी खुल चुका है इनका, फर्स्ट क्लास ऊपर जा रहा है। बस लाइए, एक मिनट, अभी अभी शोल्डर सेटिंग करते हैं, अभी टेबल पे सारी सेटिंग की है इनकी। कर दी? बस लूज छोड़िए, छोड़ो, बस, बस। ये हाथ यहाँ लाइए, आगे आइए थोड़ा सा, ये बस बस। तो हमारे साथ हैं SS आहूजा जी। इनको राइट साइड सीवियर फ्रोजन शोल्डर था लास्ट 2 महीने से। अभी इनको हमारे पास आते हुए मात्र 8-10 दिन हुआ है, और 8-10 दिन के अंदर इनका जो हाथ है वो बिल्कुल हिल नहीं रहा था। अभी अंकल जी हाथ ऊपर करके दिखाइए अपना राइट वाला, पूरा हाथ ऊपर, बढ़िया हाथ जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। अब सामान उठाने में, झुकने में किसी तरह से कोई दिक्कत नहीं है। पहले कोई चीज़ ग्रिप करने में दिक्कत आती थी आपको, हैं? दर्द होता, दर्द कैसा था ये बताइए, कितना सीवियर पेन था? अरे दर्द तो बहुत, रात को नींद भी नहीं आती थी? नींद आती थी आपको? दर्द के मारे नहीं सो पाते थे। ये इनकी मैडम जी हैं, आंटी जी आई थी इनके साथ, और इन्होंने बताया, इनकी कंडीशन देखी थी उस टाइम, इनका हाथ बिल्कुल भी नहीं उठता था। अब देखिए देखिए, पूरा हाथ ऊपर जा रहा है अपने आप, हमारी कोई सपोर्ट नहीं है। 8 दिन के अंदर इनका फ्रोजन एकदम क्लियर हो गया। हम लोग इनसे बिल्कुल सेटिस्फाइड हैं। इन्होंने जो भी काम करा बहुत अच्छे तरीके से करा है। भगवान करे इनको बहुत तरक्की बख्शे, और ये सब लोगों को ऐसे ही थैंक यू, हाँ, बिल्कुल, ठीक है ना? कामनाएं हमेशा आपके साथ। ओके सर।